براہ راست شو فضل ربیع میں ہم آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں، خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں، اس نے پھر سے یہ موقع ہمیں آج دیا ہے کہ اس کے کلام کی باتوں پر غور کر سکتے ہیں۔ بہت سی باتیں ہم سنتے ہیں، بہت سی باتیں کتب میں لکھی ہوئی پڑھتے ہیں، سننے کے بعد اور تحریروں کو پڑھنے کے بعد کیا ہم ان باتوں کو سمجھتے بھی ہیں یا نہیں، یہ ایک اہم نقطہ ہے۔ مثال کے طور پر ایک آیت ہے عبرانیوں کے خط میں 13 باب اور اس کی 8 آیت ہے، اس میں لکھا ہے حضور المسیح کی ذات کے تعلق سے، مسلمان ان کو نبی مانتے ہیں، ہم مسیحی ان کو خدا مند مانتے ہیں، لیکن جو کچھ لکھا ہے جو سنتے ہیں اس کو سمجھتے بھی ہیں یا نہیں۔ یہاں پر لکھا ہے ان کی ذات کے تعلق سے، 13 باب عبرانیوں کا خط ہے اور 8 آیت ہے، یسوع مسیح کل اور آج بلکہ ابد تک یکساں ہے۔ یہ ایسی بات ہے کہ ان کی شخصیت وقت کی قید میں نہیں ہے، ماضی، حال اور مستقبل میں ان کی قوت اور اختیار یکساں ہے، وہ کل، آج بلکہ ابد تک یکساں ہیں۔ جب یہ بات ہم تک پہنچائی گئی ہے، تحریر میں لائی گئی ہے، تو اگر ہم ان کو نبی مانتے ہیں یا خداوند مانتے ہیں، کیا ہم اس بات کو سمجھتے ہیں کہ جیسی قدرت اس وقت جب وہ اس زمین پر تھے، وہ اختیار جو پانیوں کی لہروں کو تھما دیتا، طوفانوں، آندھیوں کو روک دیتا، مردوں کو زندہ کرتا، کوڑیوں کو پاک صاف کر دیتا، اور وہ اپنی محبت جو بھی شخص ان کے پاس آتا شفقت اور محبت سے فیض پا کر جاتا تھا، وہ آج، کل بلکہ ابد تک یکساں ہیں۔ اس سچائی کو آج ہم سب تک پہنچایا گیا ہے تاکہ ہم جانیں اور آج ان کی ذات سے وہ فیض پا سکیں جو فقط انہی کا خاصہ ہے۔ لیکن کیا ہم سمجھتے ہیں؟ یا ضرورت ہے سمجھنے کی؟ لوکا کی انجیل کے آخری ابواب میں ذکر آتا ہے جب مسیح مردوں میں سے جی اٹھے، تب بھی کچھ شاگرد تھے، وہ ان باتوں کو سمجھتے نہیں تھے۔ اور یہاں پر اگر آپ آخری باب میں دیکھیں، 24 باب میں، اور اس کی اگر 26, 27 اور 28 آیت دیکھیں، تو یہاں پر حضور المسیح کے دل کی خواہش، چونکہ وہ آپ کے اور میرے دل سے واقف ہیں، وہ جانتے ہیں کہ کہاں ہمیں باتوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے، کہاں ابھی تک ابہام ہے، باتیں کھلی نہیں ہیں، اور اسی بات کا احساس ان کو تھا، اور وہ ان کے پاس آئے۔ اور یہاں پر لکھا ہے اور پھر موسیٰ سے اور سب نبیوں سے شروع کر کے سب نوشتوں میں جتنی باتیں ان کے حق میں لکھی ہوئی ہیں وہ ان کو سمجھا دیں۔ جتنی باتیں ان کے تعلق سے لکھی ہوئی ہیں ان کو سمجھا دیں۔ گو یہ شاگرد ہیں، گو آج لوگ نبی مانتے ہیں، خداوند مانتے ہیں، لیکن کیا جو باتیں نوشتوں میں، پیش نگوئیوں کی روشنی میں ہم تک پہنچائی گئی ہیں ذات المسیح کے تعلق سے، کیا ہم ان سے آشنا ہیں، واقف ہیں، سمجھتے ہیں، سمجھنے کے بعد قبول کرتے ہیں، اور جو فیض، برکات ان کے وسیلہ سے پہنچتی ہیں، کیا وہ ہم تک پہنچی ہیں یا ہم ابھی ان سے دور ہی ہیں؟ جب ہم سورہ العمران کو دیکھتے ہیں تو وہاں پر واضح طور پر اگر آپ دیکھیں 50 آیت سے لے کر 60 آیات تک، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ وہ جنم کے اندھوں کو آنکھیں بخشتے، لا علاج کوڑ کے مرض کو دور کرتے، لوگوں کو پاک صاف کرتے، اور مردوں کو زندہ کرتے، جو باتیں چھپی ہوئیں ان کو بتا دیتے۔ اور جب ہم سورہ المائدہ میں آتے ہیں تو یہاں پر
बात कर रहे हैं, समझते भी हैं या नहीं। यहां पर लिखा है अगर हम 45वीं आयत से शुरू करके तो आगे पढ़ते चले जाएं 68 वर्ष तक, सूरह अल माईदा पांचवी सूरत है, तो यहां पर फिर एक बात हमें बहुत समझने की जरूरत है। फक्त तलावतें जरूरी नहीं है। और यहां पर लिखा है और उन पैगंबरों के बाद उन्हीं के कदमों पर हमने ईसा इब्ने मरियम को भेजा जो अपने से पहले की किताब तोरेत की तस्दीक करते थे और उनको अंजील अनायत की जिसमें हदायत और नूर है, और तोरेत की जो उससे पहली किताब है तस्दीक करती है और परहेजगारों को राह बताती और नसीहत करती है। और इसके साथ सूरह यूनस की 94 आयत हम पढ़ें तो वहां पर लिखा है अगर कोई बात समझ में नहीं आती तो उनसे पूछ लो जो पहली कुतुब पढ़ते हैं। अब पैगाम तो वाज़े है लेकिन फिर भी हम समझने की तरफ माइल और कायल नहीं होते, जिस वजह से आज भी उनकी वो बरकत और जो फैज हम तक पहुंच सकता है उससे दूर रहते हैं। लेकिन जो लोग ना मसीही हैं ना मुसलमान हैं, जब वो मुतारफ होते हैं जातुल मसीह से और फिर उन पर वो बातें खोल देते हैं, और जब बातें उन पर खुल जाती हैं तो फिर वो बरकात, वो नामुमकिन हालात जिनका वो सामना कर रहे होते हैं, वो चैलेंजेस जो उनको लगते हैं कि कोई शख्स इस दुनिया में उनकी मदद करने के काबिल नहीं है, और वो बरकात जो लिखी हुई हैं, जो उनकी जात के ताल्लुक से बाइबल मुकद्दस में हैं, वो सिर्फ लिखी हुई हैं, क्या वो आज हम तक पहुंच सकती हैं? जब ऐसी बातें, ऐसे उलझाव, ऐसे सवाल होते हैं और फिर तारुफ हो अल मसीह से, और उस तारुफ के बाद क्या ये आयत यीशु मसीह कल आज बल्कि अब तक यकसा है, आज के दौर में पूरी हो रही है, हुई थी या हो सकती है? आइए अभी एक खानदान के साथ मिलते हैं, बाप और बेटी। आज वो बताएंगे कि जब इस साल मसीह इस्लाम में उनको नबी माना जाता है, खुदामंद यीशु मसीह नासरी, मसीही दुनिया उनको खुदामंद मानती है, तो जब मुतारफ हुए तो फिर किस तरह से यीशु अल मसीह के बारे में जो कुरान में पढ़ते हैं और जो बाइबल में लिखा है वो फक्त तहरीर नहीं रहा, फक्त सुनी सुनाई बात नहीं, बल्कि वो हकीकत बन गई। ब्रदर सिंह, हम आपको खुशामदीद कहते हैं और हम उसके साथ अपनी बेटी को भी खुशामदीद कहते हैं। कैसे हैं आप? खुशामदीद जी, बहुत अच्छे हैं आप जी। हम शुक्रगुजार हैं कि आपने वक्त निकाला ताकि आज हम देखें, सुने, जाने जो बाइबल में, कुरान में पढ़ते हैं या देकर कुतुब के वसीला से हमें पता चलता है किस तरह से वो बरकत देता है। तो आप हमें ये बताइए कि आपका जन्म कहाँ हुआ, आपका ख़ानदान परिवार किस धर्म में थे, ये पहले हमें थोड़ा सा बताइए अपने बचपन के बारे में भी, फिर हम बात को आगे बढ़ाएंगे। हमारा जन्म एक छोटे से गांव में हुआ, हमारी स्टडी भी वहाँ ही हुई, उस गांव में ही। हम एक सिख परिवार से बिलोंग करते हैं, अच्छी खासी मुसीबतें झेलने के बाद जहां तक पहुंचे हैं जी। बहुत शुक्रिया सिंह साहब, आपने ये बताया कि सिख परिवार में आपका जन्म हुआ एक छोटे से गांव में। अब मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं कि आपने बताया कि आप बहुत कठिनाइयों में से गुजरे हैं, तो पहले ये बताइए कि वो कठिनाइयाँ, मुश्किलात क्या थीं, बाद में आपसे मैं और भी बातें पूछूंगा। तो पहले ये बताइए आप
कि वो कठिनाइयां क्या थी और कैसे आप उनमें से गुजरे, उसके बाद मैं फिर आपसे पूछूंगा कि मसीह तक कैसे आए। लेकिन मैं पहले ये पूछना चाहता हूं कि आप ये बताइए कि आप की कठिनाइयां क्या थी, मुश्किलात क्या थी। हमारी जिंदगी बड़ी संघर्षपूर्ण रही है। हमारे प्यो दादे मड़ी मसानी, भूत प्रेत, तांत्रिक और कहीं कहीं, पता नहीं कहीं कहीं जाते थे, कहीं कहीं मत्थे टेकते थे। इन सब हालात से गुजरते हुए हमने बहुत कठिनाइयां झेली, शारीरिक कष्ट बहुत चले। भाई सिंह साहब, सिंह साहब, आपने फरमाया बहुत कठिनाइयां झेली, बहुत दुख झेले। अब थोड़ी सी तफसील बताइए, ये दुख क्या थे, ये कठिनाइयां क्या थी, एक एक करके बताइए। एक सबसे बड़ी कठिनाई तो मेरे ये सीगी कि हमारे मेरे को ना, जैसे वॉमिटिंग होती है, जैसे एक ऐसी खून की उल्टियां आती थी, उसकी वजह से हम बहुत तंत्रों के साथ, जादू टोनिया के साथ, मड़ी मसानिया के साथ, जहीं जहीं भी कोई जगह बताता था, जहां सजदे करो, जहां चौकियां भरो, वहीं वहीं जाते रहे। पर यहां पर ब्रदर सिंह साहब बताते थे और आप चौकड़ियां भरते जाते थे। मुझे ये बताइए, खून की उल्टियां आपको आती थी, तो मैं जो आपसे दरखास्त कर रहा हूं, आप बिल्कुल शांत रहिए और ये याद रखिए कि आप ये बातें जिनमें से आप गुजरे, ना जाने कितने लोग इस वक्त गुजर रहे हैं, तो इसलिए आप बताइए कि आप किस किस जगह पर गए, कौन कौन से मंदिरों में या दीगर जगहों पर, चर्चों में या मज़ारों में, कहाँ कहाँ आप गए, तफसील से बताइए। चर्चों में तो नहीं, हम पहले कहीं नहीं गए। जो जो भी तांत्रिक, जहाँ हमारे कोई एक नज़दीक है गांव साधुगढ़ है, एक उधर जलालाबाद में है, वहाँ भी जाते रहे। और भी जिस जगह भी हमको कोई बताता था, वो तांत्रिक है, वो सियानप करता है, वो ठीक कर देगा, वो ठीक कर देगा, कहीं कहीं पता नहीं, इसको ना भी अभी तो याद नहीं है कितनी जगह हम ढूंढ रहे, कहीं कहीं घूमे, ते पर कहीं भी रमान नहीं मिला, कहीं भी सुकून नहीं मिला, कहीं भी शांति नहीं मिली। अब ये मैं फिर आपसे दरख्वास्त करूंगा, आप भूल गए हैं बहुत से नाम, लेकिन अगर आप बताना चाहे, आप पीरों के पास गए थे, आप भक्तों के पास गए थे, पंडितों के पास गए थे, मज़ारों पर गए थे, ये थोड़ा सा बताइए हमें, ताकि पता चले आपको कहीं से भी शिफा नहीं मिली, तो थोड़ा सा मैं चाहूँगा अगर आप बताना, अगर कुछ याद हो आपको तो। देखो नाम तो अभी मेरे नहीं इतने याद है, पर हमने जहीं भी कहीं जगह मिली, कहीं भी किसी ने हमें बताया भी वहाँ से शिफा मिलेगी, वहाँ से राम मिलेगा, सभी के पास हमने जाते रहे, हम सभी को बघा के फिर आप रामवान से बैठते थे, जहाँ कहीं भी शिफा नहीं मिलती थी, कहीं भी राम नहीं मिलता था। बहुत शुक्रिया कि आपने बताया कि खून की उल्टियाँ थीं, आपने हर एक जगह जहाँ आपको कहा गया आप गए, लेकिन शिफा एक सवाल ही रहा। खून की उल्टियों के अलावा और कौन कौन से दुख और मसाइल थे आपको, वो भी थोड़ा सा बताइए। दुख तो देखो एक हेपेटाइटिस सी भी हो गया था, उसकी वजह से टीबी भी हो गई थी, ते खून की उल्टियां तो जब भी थोड़ा सा शरीर में ताकत भरती थी, वो तो पता नहीं चलता था कभी शुरू हो जाएंगे, चलते फिरते कभी भी अरमान से जाते थे तब भी शुरू हो जाती थी, उसका कोई टाइम नहीं था कब शुरू हो जाए। इसकी वजह से हमको चंडीगढ़ में 32 सेक्टर में हॉस्पिटल है बहुत बड़ा, वहाँ में दाखिल रहना पड़ा, पीजीआई चंडीगढ़ में दाखिल रहना पड़ा। उन्होंने बोला कि आपका तो ऑपरेशन होगा, हमने उसको बोल दिया कि हम ऑपरेशन तो नहीं कराएंगे। उसकी बाद से हम घर पर लौट आए थे, फिर हमने कहा भी जो जितनी दिन है वो आराम से घर ही बताएंगे, आप सब आशें छोड़ दी थी, सारी आशें उम्मीदें आपने छोड़ दी और आप घर आ गए कि ये दिन आप जो घर पे ही गुजरेंगे। तो थोड़ा हिस्सा ये भी बताइए अपने लीवर के बारे में और किडनीज के बारे में, वो भी मुझे पता चला कि तकरीबन काम करना छोड़ चुके थे, ये बताइए दोनों के बारे में जरा। देखो
देखो जो तो लास्ट स्टेज पे थे उनको तो बोला था भी ये तो ऑपरेशन करना पड़ेगा, ऑपरेशन के हक में नहीं था, जब हमारी फैमिली भी हक में नहीं थी, ये ऑपरेशन तो किसी भी तरह को हो सकता सक्सेसफुल ना हो, इसलिए हमको तो यही बेहतर समझा कि हम ऑपरेशन नहीं कराएंगे, जो जितने हैं दिन वहीं काट लेंगे। तो आपने ये कहा कि अब कोई उम्मीद नहीं है, जितने भी दिन होंगे ज़िंदगी के वो हम काट लेंगे, ना उम्मीदियों और मायूसियों में आप चले गए, हर एक दर आपने खटखटाया वहाँ पहुँचे लेकिन कोई उम्मीद भर ना आई। अब आप ये बताइए कि यीशु मसीह तक फिर आने का सफ़र कैसे शुरू हुआ, कब शुरू हुआ और कब आपने उनको खुदावंद कबूल किया? सो पहले आप ये बताइए मसीह तक आने का सफ़र कब और कैसे शुरू हुआ, फिर मैं पूछूंगा कैसे कबूल किया। तो पहले ये बताइए कब और कैसे मसीह तक आने का सफ़र शुरू हुआ। मसीह तक हमारा सफ़र आने का, जिसको जब हम सभी आसें छोड़कर घर बैठे थे ना, उसके बाद ये शुरुआत हुई इंग्लैंड में से। इंग्लैंड में हमारी बुआ का लड़का है, उसने बोला कि ब्रदर आपको सभी रास्ते तो आप बंद हो गए, आप मेरी भी एक बात मान लो। उसने बोला कि यहाँ आपके नज़दीक गांव में चर्च है, वहाँ जाइए, वहाँ से प्रेयर करवाइए खुदा के नाम से, आपको ज़रूर शिफा मिलेगी। मैंने उसको बोला कि वहाँ तो कोई चर्च है नहीं है, तो बोला वह जाओ तो सही, आपको पता चलेगा। हम नज़दीक ही रहते थे उस गांव में, हम उसको मालूम था भी चर्च वहाँ नहीं है, हम उस गांव में गए, अब पता चला कि वहाँ एक घर में ही प्रार्थना होती थी। हम उस घर में गए, उन्होंने वहाँ वो एक लेडी थी वो प्रेयर करती थी, उसका फैमिली भी प्रभु में सेवा करता था। उसको हमने बताया जाके हमारी तकलीफ भी, ऐसे ऐसे तकलीफ हमारे को है भी, हमारे यहाँ उल्टियाँ नहीं है, वहाँ को खून बहुत आता है, ये ठीक नहीं हो रहा है, इसकी वजह से तो शरीर जवाब दे चुका है भी, अब कोई आस नहीं बाकी रही है। इसके लिए उसने हमारे पास्टर थे वहाँ माछीवाड़े में करमजीत सिंह, उन्होंने फोन से उनसे बात की भी, हमारे पास एक ऐसे शख्स आए हैं जो काफ़ी तकलीफ में है, बड़ी दिक्कत में है, उन्होंने हमारे फोन से ही ये प्रेयर की हमारे लिए। उन्होंने बोला कि हम कल को ही आपके पास आएंगे, और उस अगले दिन ही वो हमारे पास आ गए और उन्होंने हमारे लिए प्रेयर की, और उस दिन के बाद से अब तक हमारे को ये मुल्क दिक्कत नहीं आई, और हम उसके बाद में से प्रभु यीशु में खुदा बाप के कलाम में आगे बढ़ते चले गए। जब उन्होंने टेलीफोन पर दुआ की तो क्या हुआ ये बताइए, क्या दुआ की उन्होंने, क्या उन्होंने दुआ की और उसके जवाब में क्या हुआ? उन्होंने हमारे लिए दुआ की भी हम प्रभु को यीशु को कबूल करें, इसको जो हमारे साथ जो हम भी बताएंगे आपको उसी तरह आपने करना, क्योंकि हमको तो इसके बारे में बिल्कुल पहले पता नहीं था, क्या बोलना है, क्या पढ़ना है, क्या सुनना है, क्या आयत होती है, कैसे है। हम को फिर इसके पहले दिन से ही जो उन्होंने प्रेयर हमारे लिए की, हम अपने आप को काफ़ी महसूस किया भी हम जहाँ पे ठीक हो जाएंगे हम फिर उसकी वजह से आगे आप इंटरेस्ट बना के आगे बढ़ते चले गए। जी बहुत शुक्रिया। आप अब ये जो हेडसेट है ये अपनी बेटी को दीजिए और मैं बेटी से भी बात करूंगा, आप हेडसेट इनको दे दीजिए। और नाजरीन आप देख रहे हैं सुन रहे हैं, ख़ास तौर पर इस वक्त मैं बात कर रहा हूं अपने मुसलमान बहन भाइयों से, मसीही बहन भाइयों से जो खुदावंद मानते हैं यीशु मसीह को और उनको नबी मानते हैं, उनकी ज़ात से आशनाई, उनके नाम की कुदरत से बरकात का शिफा का ज़िंदगी में शामिल हो जाना ये आज भी मुमकिन है और ये खुदावंद यीशु अल मसीह के दिल की ख्वाहिश है। मत्ती की अंजील के 9वें बाब में लिखा है जब उसने लोगों को देखा
تو اسے ان پر ترس آیا اور آپ نے فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہیں جیسے ایسی بھیڑیں جن کا کوئی چرواہا نہیں ہے، وہ ان کی روحانی ڈیسٹینیشن، روحانی منزل کے بارے میں فکر مند تھے۔ زمین پر ان کی مشکلات، ان کی دردوں، ان کی بیماریوں کا جو سامنا تھا، ابلیس کی جو قوتیں ان کو تنگ کرتی تھی، وہ آشنا تھے، وہ جانتے تھے کہ یہ وہ بھیڑے ہیں جن کا کوئی چرواہا نہیں۔ اور یوحنا کی انجیل میں وہ فرماتے ہیں کہ اچھا چرواہا میں ہوں، میری بھیڑیں میری آواز سنتی ہیں۔ اور اس میں کوئی امتیاز نہیں ہے کہ آپ شیعہ ہیں، آپ سنی ہیں، آپ وہابی ہیں، آپ احمدی ہیں، آپ پینٹیکوسٹل ہیں، آپ نان پینٹیکوسٹل ہیں، آپ یہودی ہیں، آپ بہائی ہیں، آپ بوہرا ہیں، آپ اسماعیلی ہیں، کوئی بھی کیوں نہیں ہے، ہندو ہے، مسلمان ہے، سکھ ہے، یسوع مسیح کل، آج، بلکہ ابد تک یکساں ہیں۔ جب گھر کا سربراہ ایسی حالت سے گزر رہا ہو تو خاندان پر اس کے اثرات مرتب ہونا غیر حقیقی بات نہیں ہے۔ بیٹی سے اب پوچھتے ہیں خاندان کی صورتحال کے بارے میں، تاکہ دیکھیں کہ مسیح خاندانوں کو بھی برکت دیتا ہے۔ بیٹا، آپ سے پوچھنا چاہتے ہیں، آپ کے ڈیڈی نے بتایا کہ آپ پورا خاندان جو تھے وہ مختلف جگہوں پر جاتے ہوں گے ان کے ساتھ، تو آپ مجھے یہ بتائیے اور پوری دنیا کو بتائیے کہ آپ لوگ کیسا محسوس کرتے تھے اس وقت۔ ہم بہت پریشانی میں تھے، جیسے گھر پہ ہر سمے پریشانی کا ماحول رہنا، پہ جو گھر کا جو کہتے ہیں کہ ہمارے گھر کا جو ہیڈی ہے اگر وہی بیمار ہے تو گھر میں سب میں ہمارے میں پریشانی تھی۔ ہمارے گھر میں پریشانی ہونے کے کارن ہمارے گھر میں ہر سمے تناؤ سا محسوس ہونا، ہم ہر سمے ڈاکٹروں کے پاس جاتے تھے، کبھی کبھی کسی ڈاکٹر کے پاس جانا، کبھی کسی کو گھر پہ بلانا، کیونکہ ہمارے پاس اتنی ایسا بھی کئی بار ایسے بھی دن دیکھنے کو ملے ہیں کہ ڈاکٹر کو گھر پہ بلانا پڑتا تھا۔ تو سارا ماحول ہمارا ایسا ہی دکھ میں، پریشانی میں رہتا تھا، ہم پڑھ بھی نہیں پاتے تھے، کئی بار تو ایسا سما ہوتا تھا کہ پاپا ہاسپٹل میں ہوتے تھے اور ہم گھر پہ ہوتے تھے، نہ بھائی، میرا بڑا بھائی ہے وہ بھی، اور میں بھی اور ممی بھی ہمیشہ پریشانی میں رہتے تھے، سب پاپا کے آس پاس رہتے تھے کہ کہیں ان کو اب کچھ نہ ہوئے، اب کچھ نہ ہوئے، ہم ان کو سنبھالیں اور ان کو سمے پہ دوا دیں، ایسے ہم ہر سمے پریشانی میں رہتے تھے۔ جی بہت شکریہ، آپ نے یہ بتایا۔ تو یہ بتائیے، جب مختلف درد جہاں پر آپ کو لوگوں نے کہا جائیے شفا ملے گی تو شفا نہیں ملتی تھی، اس وقت مایوسی آپ نے بتایا ہے، پریشانی بتایا ہے، آپ محسوس کیا کرتے تھے خدا کے بارے میں، جو عقیدہ یا مذہب ہے اس کے بارے میں؟ جو ہم کسی کے لوگوں کے کہنے پہ ہم وہاں پہ جاتے تھے، وہ بولتے تھے کہ اتنی دور بھی جانا ہے تو ہم وہیں پہ وہاں پہ بھی جاتے تھے، لیکن ایسا تھا کہ ہمیں اتنا کچھ بھی ایسا محسوس نہیں ہوتا تھا، ہمارا سب پیسہ اتنا لگنا، سب کچھ انہوں نے بولنا کہ ایسے کرو آپ ٹھیک ہو جاؤ گے، آپ ہمارے پاس اتنے سمے کے لیے آؤ، آپ کو شفا ملے گی، لیکن کہیں شفا نہیں ملی، شفا ہمیں پربھو یشو میں ملی۔ جی آپ کو کہیں سے بھی شفا نہ ملی۔ آپ یہ بتائیے، جب سب پریشان ہوتے تھے، آپ کا بھائی، والدہ، تو اس پریشانی اور مایوسی میں آپ کیا سوچتے کیا تھے، کیا چاہتے تھے کہ اس پریشانی نے آپ کو کیسا کر دیا تھا، یہ تھوڑا سا بتائیے۔ پریشانی تو آپ نے بتایا ہے تھی، لیکن اس نے آپ کو کیا کر دیا؟ پریشانی کے کارن ہمیں بس ہم ایسے لگتے تھے کہ ہم بوجھ میں ہیں بہت زیادہ، کہ ہم جیسے بولتے کہ ہم چنتا میں ہی تھے، ہمیں کچھ بھی کرنے کا من نہیں ہوتا تھا، کئی بار تو کچھ کھانے کا بھی ہمارا من نہیں ہوتا تھا، ہمیں یہ ہوتا تھا کہ بس ہمارے گھر والے بچ جائیں، میرے پاپا بچ جائیں، میری ممی جو ہر سمے پاپا کو سنبھالتی تھی، مجھے پڑھنے بھی جانا ہوتا تھا تو ممی ہمیشہ پاپا کو سنبھالتی تھی، تو ہمیں گواہ پہ بھی چنتا رہنی کہ ہمارے گھر پہ کیسا ماحول ہوئے گا، کیونکہ ممی کا سارا بوجھ پاپا کو سنبھالنے میں رہنا، اور کسی رشتے دار کا آنا، ان کا حال چال پوچھنا، تو ان کا بھی دیکھنا کہ ہاں یہ بہت کٹھنائی میں ہے۔ بہت شکریہ بیٹا، بہت شکریہ آپ یہ بات کر رہے ہو۔ میں آپ سے جو پوچھنا چاہ رہا ہوں، اگر آپ پھر میں دہراتا ہوں اپنی بات کو، آپ پریشان تو تھے، پریشانیوں میں آپ کے حوصلے ٹوٹ چکے تھے،
आप समझते थे कि सब कुछ खत्म हो चुका है, ये जो मैं बात कर रहा हूँ बेटा सुनो, पहले आपके हौसले खत्म हो चुके थे, आप समझते थे सब कुछ खत्म हो गया, कोई ऐसी बात थी आप महसूस करते थे या कुछ और महसूस करते थे? ऐसे ही महसूस करते थे कि अब हमारे पास कोई रास्ता नहीं है, हम ऐसा महसूस करते थे। अभी एक कॉलर हमारे साथ हैं, करते हैं जी। सुहेल साहब, बराए राज शो फजल रबी में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज हम शिफा की गवाही सुन रहे हैं, आप ऑन एयर हैं, बात कीजिए। मैं भी इस वक्त लाइव देख रहा हूँ और मैं सुन रहा हूँ, तो मैं इस वक्त अपनी वालदा के लिए दुआ करवाना चाह रहा हूँ आपसे। मेरी वालदा मेरे पास बैठी हैं, उनके घुटनों में काफी, उनको जरा 15-16 साल से उनको दर्द चल रही है हर किस्म की। मैं अभी आपकी अपनी वालदा से बात करवाता हूँ, आप उनसे करें बात। जी प्लीज। हेलो जी माँ जी, आपको खुश आमदीद कहते हैं, कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ, आप सुनाओ? ठीक हो जी, खुदामंद का बहुत शुक्र है। आपके घुटनों में दर्द है बता रहे थे ये नौजवान हमें, बहुत ज्यादा। हाँ जी, 15-16 साल हो चले ने, बहुत दवाई खाई, बहुत दवाएं कराईया ने, नहीं शिफा मिली थी। अच्छा, तो अब मैं अगर आपसे कुछ दरखास्त करूं, ये नहीं कि मैं कोई आप पर इल्ज़ाम लगाऊंगा या कोई ऐसी बात करूंगा, सिर्फ आपको बताना चाहता हूं जो घुटनों का दर्द है उसके लिए एक बात मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा कि अगर किसी ने आपके खिलाफ बुरी बातें की हैं, ऐसा नुकसान या दुख आपको पहुंचाया है, तो अगर आप उसको मुआफ़ कर सकें तो आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। दूसरी बात, अगर आपने खुद मेरी बात, बड़ी मेहरबानी आपसे, दरख्वास्त है, मिन्नत है, सुन लीजिएगा, फिर आप बात कीजिएगा, मैं आपको वक्त दूंगा। अगर किसी ने आपको इस खिलाफ बातें की हैं, मुखालफत की है, दुख पहुंचाया है, नुकसान पहुंचाया है और मुसलसल पहुंचा भी रहा है, आप उसको मुआफ़ कीजिए। आज से उसके लिए आप कहिए कि मैं उसको मसीह के नाम से बरकत देती हूँ। अगर आपसे कुछ हुआ है किसी के खिलाफ कभी भी, ये आपकी और खुदा की बातें हैं, ऐसा नहीं कि जो मैं कह रहा हूँ ऐसा हुआ भी हो, लेकिन सिर्फ एक तजर्बे की बिना पर बात कर रहा हूँ, तो आप खुद को भी मुआफ़ फरमाइए, माफ़ी मांगिए और फिर दूसरों को भी मुआफ़ी दीजिए। एक तो ये बात है, और अभी मैं आपके लिए दुआ भी करूँगा और हम सब मिलकर दुआ करेंगे, खुदावंद रहीम है, वो रहम फरमाएगा। तो एक तो आप ये कीजिएगा, और मैं चाहूँगा कि मैं दुआ करने जा रहा हूँ आपके लिए, फिर आप हमें कॉल करके बताइएगा भी कि आपकी तबीयत कैसी है। अब मेरी दरख्वास्त होगी कि आप अपने घुटनों पर अपना जो दाहिना हाथ है वो रख लीजिए, हम आपके लिए दुआ करते हैं, क्योंकि कलाम में ये वादा है कि जब हम मसीह के नाम से दुआ करते हैं खुदामंद शिफा अता फरमाते हैं। लेकिन शिफा में जो रुकावटें बाज़ूकात होती हैं, खुदा का कलाम हमें वाज़े रहनुमाई करता है कि रूहुल कुद्स रहनुमाई करता है, ताकि हम खुदावंद की जो बरकात हैं उनमें अगर कुछ रुकावटें हैं तो वो दूर हो जाएं। अब आयत इसके लिए मैं आपको देता हूं, खुदावंद का हाथ छोटा नहीं होगा जो बचा ना सके, और उसका कान भारी नहीं जो सुन ना सके, लेकिन तुम्हारे गुनाहों ने खुदा और तुम्हारे दरमियान में एक दीवार खड़ी कर दी है। तो ये नहीं मैं कह रहा कि आपने गुनाह किए हैं, लेकिन अगर कुछ ऐसी बात हो तो फिर नए अहदनामा में लिखा है कि अगर कोई बीमार हो तो वो अपने गुनाहों का इकरार करे, एल्डर्स को बुलाए अपने घर में, खुदा रहम करेगा, शिफा देगा। खुदा शिफा देना चाहता है, तो हमें दोनों बातें, डॉक्टर के पास भी जब आप जाते हैं तो वो पूछता है कुछ ना कुछ आपसे कि शायद कुछ पता चल जाए, वजूहात क्या हैं। सो आपके लिए दुआ करते हैं। आपने इसलिए ये बातें मैंने की हैं चूँकि आप कह रहे हैं कि बड़े अरसा से लोगों से दुआएँ करवाई हैं, आपने खुद फरमाया, तो अगर नहीं जवाब मिल रहा तो फिर कुछ ना कुछ ढूंढना पड़ता है। और पिछले 26 साल से बहुत से लोग जो घुटनों के दर्द में थे उनके साथ दुआएं भी की हैं, खुदा ने शिफा भी दी है, लेकिन कुछ लोग जब नहीं पाना चाहते शिफा, उस बात के लिए कायल नहीं जो खुदा उनसे चाहता है कि वो कायल हों और उस पर अमल करें, तो फिर मुश्किल हो जाता है। ये शायद ये बातें बहुत से लोगों के लिए जो इस मर्ज़ में मुबतला हैं उनके लिए फ़ायदा का बास होंगी। दुआ करते हैं आपके लिए, और मैं चाहूँगा कि भाई सिंह और हमारी जो बेटी साथ हैं, आइए हम मिलकर दुआ करते हैं। आपका नाम क्या है? रशीदा बीबी। आइए दुआ मांगते हैं, और पूरी दुनिया में जो बिलीवर्स देख रहे हैं मेरे साथ, आइए हम शामिल हों और रशीदा बीबी के लिए दुआ करते हैं। ऐ खुदावंत यीशु मसीह,
آپ نے اس زمین پر رہتے ہوئے لوگوں کو شفا دی اور آپ نے یہ حکم دیا ہے کہ آپ کے نام کے آگے کوئی چیز ٹھہر نہیں سکتی. شکریہ ادا کرتے ہیں. اس وقت ہم رشیدہ بی بی کو آپ کے فضل کے تخت کے سامنے لاتے ہیں اور آپ کا رحم اور شفا مانگتے ہیں اور یسوع کے نام سے حکم دیتے ہیں کہ یہ گھٹنوں کی درد, اس کے پیچھے جو بھی روحانی یا جسمانی وجہ ہے, سبب ہے, اس کو یسوع مسیح کے نام سے ہم اسی لمحے کینسل کرتے ہیں اور یسوع کے نام سے اس بیماری کو حکم دیتے ہیں کہ وہ اس بدن سے چلی جائے اور مسیح یسوع کے نام سے مکمل شفا ان کو مل جائے. آپ کا رحم ترس ان پر جاری رہے. خداوند یسوع مسیح کے نام سے آمین. آمین, آمین. تو آپ ہمیں کال کر کے ضرور بتائیے گا کہ خداوند کی شفا کی گواہی لوگوں تک بھی پہنچے. بہت شکریہ. کوئی اور بات آپ کرنا چاہیں؟ اور بات, میری بچی لادمی ہو رہی, چھوٹی میری بیٹی ہے. جی بالکل, ہم آپ کسی وقت کال کیجئے گا دوبارہ. تو ابھی میری دعا ہے مسیح کے نام سے آپ کی بچی کے لیے کہ خداوند اس کو اولاد کی نعمت مسیح کے نام سے عطا فرمائیں. آمین. تو ہمیں کال کرتے رہیے, بتائیے گا. خداوند دعاؤں کا جواب دیتا ہے اور بہت سی گواہیاں میری زندگی میں ہیں, جب دعا کی تو خداوند نے رحم کیا. یہ اس کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور آپ کی گواہی بھی خداوند یسوع کے جلال کے لیے ہوگی. بہت شکریہ آپ نے ہمیں ٹیلی فون کیا. اور دیگر جو لوگ اس وقت پوری دنیا میں دیکھ رہے ہیں, آپ کال کرنا چاہیں ضرور کال کیجئے. ہم بات کر رہے تھے بیٹی کے ساتھ, تو جاری رکھتے ہیں. آپ یہ بتائیے ہمیں کہ جب آپ کے والد کے لیے ایک مسیحی پاسٹر نے دعا کی اور ان کو اچھا لگا, بہتر محسوس کیا, تو آپ کو کیسا لگا؟ جب میرے پاپا کو چنگیائی ملی, جیسے کہ انہوں نے بتایا کہ انہوں نے پاسٹر جی سے بات کی تو فون پہ, تو انہیں اپنے جیون میں تھوڑا سا بدلاؤ محسوس ہوا. ان کے بدلاؤ محسوس ہونے سے تو ہمیں بھی لگا کہ ہاں, اب ہمارے گھر میں شفا آئے گی, اب ہمیں ہمارے گھر میں چنگیائی آئے گی, کیونکہ یشو نے, ہم نے یشو کو گرہن کر لیا اور جو پاسٹر جی نے ہمیں سکھایا کہ جیسے آپ کو ایسے وچن پڑھنا ہے, ایسے پرارتھنا کرنا ہے, آپ کے پاپ یشو میں معاف ہو گئے ہیں, تو ایسے ہم نے اپنے گھر میں بھی تھوڑا سا بدلاؤ محسوس کیا. آپ سے میں پوچھنا چاہتا ہوں, پھر آپ کے ڈیڈی سے بات کروں گا, آپ نے پربھو یسو کو کیسے گرہن کیا, قبول کیا؟ اردو میں قبول کرنا کہتے ہیں, آپ ہندی اور جو دیگر زبانیں ہیں وہاں پر جب آپ بولتے ہیں تو مختلف الفاظ ہیں, تو آپ کہتے ہیں گرہن کیا, قبول کیا, آپ نے کیسے کیا, یہ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں. قبول کیا, جیسے میرے پاپا کے بوا جی کے بیٹے ہیں وہ انگلینڈ میں رہتے ہیں, تو انہوں نے ہمیں بتایا کہ ایسے کر کے کہ گاؤں میں, پنجاب میں ایک گاؤں میں پرارتھنا ہوتی ہے گھر میں, وہ بولے کہ وہ یشو میں ہیں, ان کا سارا پریوار یشو میں ہے, آپ ان کے پاس جائیے اور پرارتھنا کروائیے. تو ایسے جیسے انہوں نے بتایا کہ ہمارے پاسٹر جی جو ماچھیواڑا سے ہیں, کرمجیت سنگھ جی, اور انہوں نے ان کے ساتھ ہمارا میل ملاپ کروایا. ہاں بیٹا, وقت ہمارے پاس تھوڑا ہوتا ہے, آپ نے یہ بتا دیا, لیکن اب میں آپ سے صرف یہ پوچھنا, آپ نے ان کو کیسے قبول کیا, دعا کی کہ میری زندگی میں آئیے, کیا کیا آپ نے, یہ بتائیے, تاکہ آپ کے ڈیڈی سے بھی میں پوچھنا چاہتا ہوں. شکریہ آپ نے یہ بات بتائی تفصیلاً, لیکن آپ نے کیسے گرہن کیا, کیا کسی نے دعا کروائی آپ سے, یا آپ نے خود کہا کہ خداوند یسوع میری زندگی میں آئیے, آج کیا کہا آپ نے یسوع سے؟ پاسٹر جی نے ہم سے پرارتھنا کروائی کہ ہاں, پربھو یشو کو گرہن کیجیے, اپنے پاپوں کو مانیے کہ ہمارے جو پاپ پچھلے سمے میں ہو گئے تھے, ہم پربھو سے شمع مانگتے ہیں اور پربھو یشو تجھے گرہن کرتے ہیں. ایسے کر کے پاسٹر جی نے ہم سے جو لفظ انہوں نے بولے تھے ویسے ہم نے بولے, اور اس کے بعد ہم پربھو یشو میں آئے, اور اس کے بعد ہم نے پربھو کا بپتسمہ لیا, اور پورن ریتی سے تب سے ہم 7/7/2011 سے آج تک ہم پربھو یشو میں ہیں. جی بہت شکریہ. اب مجھے آپ یہ بھی بتائیے کہ پربھو میں آپ آ گئے تو آپ کی زندگی میں کیا تبدیلیاں آئیں؟ غور سے سنیے گا جو میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں, آپ بہت اچھے جواب دے رہے ہو, لیکن یہ بیٹا بتاؤ کہ پہلے آپ مختلف جگہوں پر گئے, کئی خداؤں کے در کھٹکھٹائے, پیروں کے در کھٹکھٹائے, وہ بھی ایک زندگی تھی,
अब आप मसीह में हैं, ये भी एक जिंदगी है। आप ये बताइए, जब मसीह में आए तो क्या क्या बदलाव आपकी ज़िंदगी में आया? मिसाल मैं देता हूँ कि मैं मिसाल दे रहा हूँ बस ऐसे कि पहले मैं सिगरेट पीता था। जब मैंने मसीह को कबूल किया, तुरंत फौरन जो सिगरेट पीने की आदत थी वो मसीह की ताकत से ख़त्म हो गई। मैं पहले बहुत गुस्सा करने वाला था, जब से मैंने मसीह को ग्रहण किया, कबूल किया, उसके बाद से वो गुस्सा निकल गया है। मैं मिसाल दे रहा हूं, तो ऐसे आप बताइए जो आपकी जिंदगी में हुआ है वो बताइए। मसीह को कबूल करने के बाद क्या चेंजेस, तब्दीलियां आईं? जैसे मेरे पढ़ाई में दिक्कत रहती थी, जैसे लोगों ने कुछ बुरा बोल देना, कुछ कर देना, कुछ ऐसी चालें चल देनी कि मैं पढ़ नहीं पाती थी। मेरी पढ़ाई में बहुत दिक्कत आती थी, मेरे जो जिसको हम बोलते हैं कि अंक आने वो बहुत कम आते थे। लेकिन मैं जब से मैंने प्रभु को ग्रहण किया तो मैं प्रभु से मांगती थी, प्रभु अगर कोई मुझसे भूल हुई है पिछले समय में, अगर मैं कुछ भी मेरे से दिक्कत हुई है, जो लोग भी मुझे बुरा बोलते हैं, प्रभु तू उसको क्षमा कर। उसके बाद अब मैं हर बार क्लास में फर्स्ट आती हूँ, कोई भी दिक्कत नहीं आती है, सब प्रभु की प्रार्थना करके जाती हूँ, सब परीक्षा में भी प्रभु की प्रार्थना करके जाती हूँ। तो हर विषय में, हर अंक, हर जो भी हमारे प्रोग्राम होते हैं, कुछ भी होता है, तो प्रभु ने मुझे इतनी बल और शक्ति दी है कि मुझे आप कहीं पे भी खड़ा हो, कहीं पे भी लेके जाओ, प्रभु की बल और शक्ति से मैं सब कुछ कर सकती हूँ। प्रभु ने इतनी शिफा दी है। बहुत शुक्रिया। कोई और बात बताना चाहें? पहले मैं रात को बहुत डरती थी, जैसे अंधेरे में सो नहीं पाना, बंद कमरे में रह नहीं पाना, अगर रात को सोना तो ऐसे लगना कि मेरे ऊपर बहुत दबाव डल रहा है, जैसे कोई मेरा गला घोट रहा है। जब हमने प्रभु को ग्रहण किया, जब पास्टर जी ने हमसे लफ्ज़ कहे, जैसे आपने बोला, तो जब मैंने वो लफ्ज़ बोले तो मुझे ऐसे लगा कि मेरे शरीर में से जो बोझ था, जैसे मैंने आपको बोला कि मेरे दबाव महसूस होता था, वो दबाव पूरा टेक्निकल से 2011 से अब तक चले जा चुका है। अब ना मुझे अंधेरे से डर लगता है, जारी रखिए। अब ना मुझे अंधेरे से डर लगता है, अब जो मैंने बोला कि बंद कमरे में रह नहीं पाती थी, अब ऐसी मुझे कोई दिक्कत नहीं है। मैं कहीं पे भी जाऊं, दुनिया के किसी भी कोने में जाऊं, मैं अंधेरे में रह सकती हूं, और मुझे जो डर की समस्या थी वो भी जा चुकी है। नाज़रीन, आप सुन रहे हैं, ये 2000 साल पहले जो मसीह करते थे आज भी कर रहे हैं। 2011-2016 यीशु मसीह, दुनिया की किताबें पढ़ लीजिए, दुनिया के तमाम रहनुमाओं की हयात का मुतालिया कर लीजिए, लिखा है यीशु मसीह कल, आज, बल्कि अब तक यकसा हैं। और उन्होंने इस बात को जब वो इस जमीन पर थे उस वक्त भी पूरा किया। कुरान पढ़ लीजिए, अनाजील पढ़ लीजिए, और आज आपके सामने ये हयात है, सुन लीजिए, पढ़ लीजिए, यीशु की कुदरत क्या कर रही है, आपके लिए भी उसकी कुदरत हाजिर है। तो बेटा, और क्या तब्दीलियां आपकी जिंदगी में आई, ये भी हमें बताइए। जैसे कि हम कहीं बाहर जाते थे, घर के बाहर जाना, तो कई बार फिर कुछ टेक्निकल खराबी है, लेकिन उम्मीद है बीमारी हो जानी, जैसे जिसको हम नजर बोलते हैं, कुछ ऐसा होना, कई बारी पेट में इतना कुछ भी, जैसे ना कुछ भी खाना, या कई बारी तो ऐसे होता था जैसे हम प्रभु में नहीं थे, तो जैसे हम घर के बाहर जाते थे तो कई बारी कुछ नजर का या कुछ ऐसी दिक्कत आने की, मेरे पेट में बहुत दर्द होना, वो कभी बंद ही नहीं होता था। जैसे हम कुछ भी करते थे, कभी दवाइयां लेनी, कुछ लेनी, तो वो ठीक नहीं होता था। कई बारी कोई और भी समस्या आनी तो हम मतलब ऐसे होता था कि हाँ ये अब ठीक नहीं होगी, हम अभी डॉक्टर के पास जाना चाहिए, तो लेकिन हम कोशिश करते थे कि चलो आराम आए, तो लेकिन नहीं आराम आता था, क्योंकि लोगों की वजह से हम थोड़ा बहुत परेशान रहे हैं। जैसे मैं स्कूल में जाती थी, कहीं बाहर भी जाती थी, तो लोगों की नज़र या कुछ भी रुकावट बहुत आती थी, लेकिन अब जब से प्रभु में है तो सब कुछ अच्छा है, कभी दवाई की लेने की जरूरत ही नहीं पड़ी। प्रभु की प्रार्थना करते हैं तो बस तुरंत ही प्रभु का उत्तर आता है, तो हम अच्छे हो जाते हैं। इस वक्त बहुत शुक्रिया आपने बताया। मैं चाहूँगा पूरी दुनिया में जो बहुत सी बेटियाँ और बेटे इस वक्त पूरी दुनिया में देख रहे हैं और ये शो वो देखते भी रहेंगे,
आप पूरी दुनिया को बेटा क्या पैगाम देना चाहते हो, आपका वक्त है, दो मिनट में आपको दूंगा, तीन मिनट में पूरी दुनिया के नौजवानों को, बेटों को, बेटियों को क्या पैगाम आप देना चाहते हैं? कुछ टेक्निकल खराबी है तो हम बातें सुन रहे हैं मसीह खुदामंद, या आप अगर मुसलमान हैं आप उनको नबी मानते हैं और ये भी मानते हैं कि वो जिंदा हैं, तो फिर देखिए जो जिंदा है वो आज भी किस तरह से लोगों पर अपनी उस कुदरत और इख्तियार को जो वो इस जमीन पर जब वो खिदमत करते थे उस वक्त नजर आता था, कल आज बल्कि अब तक यकसा है, आज भी नजर आ रहा है। अगर राबता बहाल हो गया है तो बराए मेहरबानी ऑन लीजिए उन्हें ऑनलाइन। दुनिया को क्या पैगाम देना चाहेंगे, पूरी दुनिया के नौजवानों को? मैं नौजवानों को ये पैगाम देना चाहती हूँ कि अगर आप प्रभु यीशु को अब तक आपने नहीं ग्रहण किया है तो आप प्रभु को ग्रहण कीजिए। जैसे हमारी जिंदगी में, मेरे घर में और मेरे जीवन में बदलाव आया, प्रभु यीशु सबकी जिंदगी में बदलाव करेगा। जो बुरे रास्ते हैं, जैसे नशा है, आपकी जिंदगी में कोई रुकावट है, बीमारियां हैं, पढ़ाई का बोझ है, पहले आपके अंक अच्छे नहीं आते थे, पढ़ना नहीं चाहते हैं, पढ़ाई का मन नहीं लगता है आपका, आपके घर में आपको लगता है कि मैं तनाव महसूस कर रहा हूँ, कहीं जाने आने से बहुत डर महसूस करते हो, आप प्रभु यीशु को ग्रहण कीजिए। प्रभु यीशु आपको जरूर शिफा देगा, जैसे मेरे प्रभु ने मेरे जिंदगी में बदलाव दिया, आप सबकी जिंदगी में प्रभु यीशु खूब। बहुत शुक्रिया, आपने ये बात बताई है तो अब मुझे आएगा। दिन प्रतिदिन प्रभु यीशु के वचन पढ़िए, उनका अभ्यास कीजिए। हेलो जी, बहुत शुक्रिया, आपने ये बात बताई है। मैं एक बात और आपसे पूछना चाहता हूँ, वो ये है कि इस जमीन पर भी उनकी बरकत रहती है, आपने जितनी भी बातें की वो इस जमीन पर बरकत की बात है, तो मसीह इस जमीन को छोड़ने के बाद जिन बरकत का उन्होंने वादा किया है या जो उनके वचन में लिखा है, उसके बारे में आप क्या पैगाम देना चाहती हैं? प्रभु यीशु ने जैसे अपने वचन में लिखा है कि मैं अपने बच्चों के हमेशा संग रहता हूँ, क्योंकि प्रभु यीशु का वादा है कि मैं अपने बच्चों को कभी नहीं छोड़ूंगा। फिर कुछ टेक्निकल खराबी है जी, बात कीजिए। मेरी दरख्वास्त होगी कि इन्हें ऑडियो ले लीजिए अगर कुछ सिग्नल्स की खराबी है। हम ये कहती हूँ कि जैसे प्रभु ने कलाम में, हेलो जी जी बात कीजिए, प्रभु के कलाम को अगर हम मानते हैं, उसको पढ़ते हैं, जैसे प्रभु को, जैसे हम कहते हैं पवित्र आत्मा है प्रभु, प्रभु को पवित्र आत्मा मानते हैं, प्रभु को जैसे कलाम है कि प्रभु जीवित हैं, प्रभु हमारे पवित्र हैं और आत्मा है जो जीवित है हमारा, हम उसको मानकर अगर प्रार्थना करते हैं, हम कहते हैं वचन के अनुसार, अगर हम प्रभु का वचन कलाम बोल के प्रार्थना करते हैं कि प्रभु एक पवित्र आत्मा हमारे संग है और हम विश्वास रख के उसको मानकर और कहते हैं कि निश्चय करते हैं, तो वो अवश्य होता है। तो हमेशा तक हम उसके पवित्र आत्मा के वसीला से उसके साथ रहेंगे, चाहे जमीन पर हो चाहे आसमान पर, ये कहना चाह रहे हैं आप? जैसे हम कहीं पे भी हों, क्योंकि प्रभु का वचन मतलब हर समय हमारे साथ है। प्रभु का एक कॉलर है बेटा, एक कॉलर है पाकिस्तान से, उनसे बात करते हैं फिर जारी रखेंगे, आप भी सुनिए ये क्या कहते हैं, फिर हम बात को जारी रखते हैं। जी आपको बराए रास्त शो फजल रबी में खुश आमदीद कहते हैं, कौन साहिब या साहिबा, बात कीजिए, आप ऑन एयर हैं जी। अच्छा, बात कीजिए। बहुत सलाम। सलाम जनाब, सलाम। खालिद मसीह पाकिस्तान से बात कर रहा हूँ। खालिद साहब बहुत शुक्रिया आप कॉल करते हैं, बहुत देर के बाद आपने कॉल की, कहीं बिजी थे, कैसे हैं आप? बस बस जिंदगी टीवी को फैलाने में बिजी था और खुदा का शुक्र है आपसे मेरी बात हुई। खुदावंद आपको बरकत दे।
आपसे बात करके मेरी आंखों में आंसू आ गए कि कितने दिनों के बाद आपके साथ बात हुई। तो आप मुझे कॉल कर लिया करें और जिससे भी बात करें उससे कहें कि मुझे बात करना है, और अगर आपको कोई रोके मेरे साथ बात करने से तो मुझे बताइएगा, ठीक है? आपको आंसू बहाने की जरूरत नहीं है, आपकी मोहब्बत है। जब जिसका जी चाहे, पूरी दुनिया से बात कर रहा हूं, जिसका भी जी चाहे कॉल कीजिए, और मेरी ये कोशिश होती है हमेशा, बहुत मसरूफ भी होते हैं लेकिन कोशिश होती है कि मैं ज़रूर रابطہ कर लूँ। आपकी मोहब्बत है कि आप हमें कॉल करते हैं, मोहब्बत करते हैं, सबको खुदावंद बरकत दे। आज हमारे साथ देखिए ये हमारे फैमिली बैठी हुई है, खालिद भाई क्या कहना चाहेंगे? असल मैं तो इनको मुबारकबाद देना चाहती हूँ, यसुमसी के खानदान में ये शामिल हो जाए। कलाम में लिखा है कि मुबारक है वो जो जवानी में उसे याद करे, तो मेरी बहन ने जवानी में मसीह यसु को कबूल किया है, तो मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ। तो मैं मतलब एक और बात बताना चाहता हूँ, जब आपने बुजुर्गा की दुआ की तो जब मैं आपके साथ मुत्तफिक हो गया तो मुझे बहुत अच्छी चीज हुई खुदा की, और एक मच्छर सा जैसे ठहर जाता है, मुझे बड़ी कुत मिली, और उसके दौरान ही बिजली चली गई। फिर मैं दूसरे घर आया प्रोग्राम को सुनने के लिए, तो मुझे बड़ी खुदा की कुत फील हुई, तो फिर मैंने कहा कि आपको कॉल करो, आपसे बात करके मुझे अच्छा लगा। ये मैं सारा जलाल खालिद साहब खुदावंद यीशु मसीह को देता हूँ, और ये आप नहीं, पूरी दुनिया से लोग मेरे साथ बात करते हैं, और मैं हलीम हूँ। ये उसका करम है कि जो आप कह रहे हैं खुदावंद की हजूरी उनको छूती है, और ये आपके अल्फाज जो हैं ये पूरी दुनिया से मेरी बात होती है लोगों के साथ। तो और मैं उनको ये कहता हूँ, ना ये मेरी ज़ात में कोई खासा है इंसान होते हुए, ये मेरे और आप सबके खुदावंद यीशु मसीह का करम है। जिस शख्स को वो बुलाता और जिस पर वो अपना मसा रखता है उसको वो बाबरकत करता है। मूसा को उसने मसा किया, और फिर वो 70 लोगों पर उसका मसा, जब उसने दुआ की चला गया और वो नजर आता था, लोग महसूस करते थे, वो देखा जा सकता था। मेरी ये दुआ है जैसे खुदावंद आपको इस्तेमाल कर रहा है और ज्यादा बहनों भाइयों को करता चला जाए। तो ये खुदावंद की हजूरी का आना किसी खादम या इंसान की काबिलियत या उसका रूहानी बहुत बड़ा कुछ सूरमा होने वाली बात नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ यीशु मसीह की सलीबी मौत और उसके कर्म से है जो उसने हम पर किया है, कि वो फजल जो बयान से बाहर है, और इसका सारा जलाल हम खुदावंद यीशु मसीह को देते हैं। ये खालिद साहब थे हमारे साथ, जब भी आपका जी चाहे कॉल कीजिए। अब मैं चाहूँगा बेटा कि आप अपने डैडी को दीजिए हेडसेट और उनके साथ बात करते हैं। हमारे पास 10 मिनट हैं तकरीबन, तो इसमें हम उनसे पूछते हैं कुछ बातें जो मैं चाहता हूँ कि पूरी दुनिया तक पहुँचे। तो सिंह साहब आप ये बताइए हमें कि मसीह ब्रदर सिंह आप हमारे साथ हैं, आप सुन रहे हैं कि खुदावंद किस तरह से अपना काम कर रहा है, और ये हल्की सी बात नहीं है। आज के दौर में अगर खुदा आप तक ये बातें पहुंचा रहा है, तो यहां पर मैं ये बात भी बहुत वाज़े तौर से बड़ी हलीमी के साथ बता देना चाहता हूं कि खुदावंद ने अगर जिंदगी टीवी को रखा है तो इसमें खुदावंद की पाक मर्जी है, उसका हाथ शामिल है, और वो इस चैनल को उस वक्त तक जारी रखेगा जब तक हम सब खुदावंद के उस हाथ और रहनुमाई की ताबेदारी करते रहेंगे। और ना सिर्फ इस चैनल को बल्कि बहुत से चैनल जिनको खुदावंद ने उठाया है, यीशु मसीह नासरी जो मुर्दों में से जी उठा है, जो तख्त पर बैठा हुआ है, वो सब कुछ करने की कुदरत रखता है, और पूरी दुनिया को उसकी मोहब्बत और शिफा का पैगाम पहुंचता रहेगा। ये उसके कर्म की बात है। ब्रदर भाई सिंह साहब, यीशु मसीह को आपने खुदावंद कबूल कर लिया, उसके बाद आपकी जिंदगी में क्या क्या तब्दीलियां आई, ये बताइए। देखो तब्दीलियां तो सभी आ गई हैं, हमारा जीवन तो अब से समझे भी, जब से अब खुदा को कबूल किया है, प्रभु यीशु मसीह को कबूल किया है, तब से ही हम सुख शांति में, चैन से, शांति से, आराम से जिंदगी, सुखी जीवन व्यतीत कर रहे हैं। परमेश्वर तो बहुत भला है, उसकी दया
हमारे पे सदीपक काल की है, आप बड़े आनंद में हैं, सुख में हैं। बहुत शुक्रिया। इस वक्त आप पंजाब पुलिस में हैं, मेरा ख्याल है ऑन ड्यूटी हैं, ये बात दुरुस्त है? बिल्कुल बिल्कुल, हम पंजाब पुलिस में डीएसपी हैं। तो नाजरीन ये भी देखिए कि खुदावंद ने इनकी जिंदगी को भी नया कर दिया और एक बाबरकत ओहदा भी उनको दिया है और ये पंजाब पुलिस में डीएसपी हैं इस वक्त, और ये खुदावंद की बहुत बड़ी करम नवाजी होती है। और जब खुदावंद किसी जिंदगी को बदलता है तो वो जिंदगी दूसरों के लिए भी बरकत शिफा बनती चली जाती है, चूंकि मसीह उस जिंदगी में से सब कुछ करता है। डीएसपी साहब, अगर आप ये बताना चाहें कि इस वक्त पूरी दुनिया को ये शो चलेगा, लोग देखेंगे, क्या पैगाम देना चाहेंगे आप? हमारा सभी के लिए ये पैगाम है कि परमेश्वर प्रभु भला है, सदीपक काल के लिए उसकी हमारे पे सभी पे दया है। इसके सिवा और दुनिया में ये कुछ टेक्निकल खराबी है, लेकिन यही बात मैं उनसे चाहूंगा कि वो दोबारा कहें। डीएसपी साहब, आप मेरी आवाज सुन सकते हैं क्या? देखिए, कोई भी दूसरा, हाँ जी, यहीं से जारी रखिए जी। डीएसपी साहब, पूरी दुनिया को क्या पैगाम देना चाहेंगे? मेरी का ये पैगाम मैं हमारे सभी दुनिया को देना चाहता हूं कि प्रभु की के वो हमारे हमको कभी नहीं छोड़ता। इसी के सिवा दुनिया में और कोई रास्ता नहीं है जहां कोई शिफा है, सुख है, आनंद है, सुख शांति है, और कोई दुनिया पे दूसरा रास्ता नहीं है जो इस को। इसलिए सभी को प्रभु यीशु को ग्रहण करना चाहिए, उसकी दया हमारे पास दीपक काल की है, सदा आनंद सुखमय शांति ये इसी में है। बहुत शुक्रिया। कैसे लोग यीशु को, आपने कहा कि लोग यीशु को कबूल कर लें, उसमें सुख है, शांति है, शिफा है, जिंदगी है, तो कैसे कबूल करें लोग यीशु मसीह को, ये बताइए। देखो, इसके किसी भी ग्रहण करने के लिए दिक्कतों तो आती हैं, लोगों के अलग अलग तरह के विचार हैं, अफवाहें हैं, पर जिसकी जिंदगी में जो वापरता है उसको पता चलता है कि इसमें कितनी भलाई है, ये कितना भला परमेश्वर है। दिक्कतों तो देखो कभी सारे सभी सहनी पड़ती हैं। डीएसपी साहब, अगर आपकी तस्वीर जो है वो ख़राब होने लगे तो आप सिर्फ जो ऑडियो है, आवाज़ है, वो इस्तेमाल करना शुरू कर दें कैमरा बंद करके, ठीक है? एक कॉलर हमारे साथ हैं, जब भी वो ऑन एयर हो जाएं मुझे बता दीजिए ताकि मैं कॉल डिस्कनेक्ट हो गई है। हेलो हेलो हेलो, गुड इवनिंग जी। गुड इवनिंग, आप ऑन एयर हैं, बात कीजिए, खुश आमदीद कहते हैं आपको। हाँ जी, मैं मिसेज आलम बात कर रही हूँ लाहौर से। जी मिसेज आलम, लाहौर से खुश आमदीद कहते हैं, शुक्रिया आपने कॉल किया, बताइए क्या बात करना चाहते हैं आप। मैं आपसे अपने हस्बैंड के लिए प्रे करवाना चाहती हूँ। मेरे हस्बैंड को हेपेटाइटिस सी है, इस टाइम वो अपना ट्रीटमेंट ले रहे हैं। क्या नाम है उनका? मिस्टर आलम, मिस्टर अफाक आलम। अफाक आलम, ठीक है। अभी हम दुआ करते हैं आपके हस्बैंड के लिए, अगर वो आपके करीब हैं तो उन्हें कहिए कि वो अपने माथे पर दाहिना हाथ रख लें, हम दुआ करेंगे। बेटा आप मेरे साथ हो? हाँ जी मैं आपके साथ हूँ, लेकिन मेरे हस्बैंड अभी इस टाइम नहीं है, मेरे साथ नहीं है। कोई बात नहीं, हम उनके लिए दुआ करते हैं। कोई और बात आप कहना चाहते हो? जी सॉरी, कोई और बात आप करना चाहें? दुआ हम अभी आपके शौहर के लिए करेंगे। हाँ जी, हाँ मैं अपने वीजा प्रोसेस के लिए भी प्रे करवाना चाहती हूँ, इमिग्रेशन के लिए। ठीक है, तो अभी हम आपके लिए दुआ करते हैं। बहुत शुक्रिया आपने कॉल किया, अभी हम दुआ करेंगे आपके लिए। थैंक यू जी। मिस्टर
सिंह और उनकी बेटी अगर साथ हैं तो प्लीज उन्हें ऑनलाइन लीजिए। हेलो बेटा, आप मेरी बात आवाज सुन सकते हो? सरदार जी, हेलो। हाँ जी, बोलिए जी। मैं चाहूंगा कि बेटी को ये दीजिए आप हेडसेट, और मैं चाहूंगा कि बेटी को हेडसेट दीजिए। हेलो, तो अभी हम बेटी से दरख्वास्त करेंगे कि वो इनके लिए जो दरख्वास्त आई है इनके लिए दुआ करेंगी, और हम सब आमीन उनके साथ कहेंगे। तो बेटा, आपको हेडसेट मिल चुका है। हेलो, खुदामंद आज भी शिफा देता है और उसके नाम से हम शिफा पाते हैं। बेटा, ये है दुआया दरख्वास्त आई है कि हेपेटाइटिस सी है भाई आलम को, तो आप दुआ कीजिए कि खुदावंद यीशु के नाम से वो तंदुरुस्त हो जाए और उसके साथ उनके वीजा के लिए खुदावंद उनकी मदद करे। तो आप दुआ कीजिए, एक मिनट है आपके पास, एक मिनट में दुआ करनी है आपने, ठीक है? आइए हम दुआ मांगे, सब लोग जो पूरी दुनिया में ईमानदार हैं, दरखास्त होगी आप हमारे साथ शरीक हो। बेटा दुआ कीजिए आप। खुदा महान यीशु मसीह, भाई के लिए दुआ करते हैं मेरे खुदा महान यीशु। आपके कलाम में लिखा है कि यदि कोई दुखों के लिए दुआ करे तो वो पिता परमेश्वर सारी दुआ प्रार्थना अब ग्रहण करते हैं और चंगा करते हैं। यीशु, इन भाई के लिए भी दुआ करते हैं मेरे यीशु। जो भी पिता ने कोई दिक्कत है पिता परमेश्वर, तो सबको दूर कर मेरे यीशु राजा। महान है मेरे पिता, जो खुदा महान यीशु इनका जो वीजा में दिक्कत आ रही है प्रभु, तो सब कलाम को पूरा कर मेरे यीशु, क्योंकि तू महान है मेरे प्रभु। तेरे लिए कुछ भी कठिन नहीं है मेरे पिता। तो इनके भाई के जीवन में बदलाव दे मेरे प्रभु, और जो भी पिता इनका जो वीजा है प्रभु, उसमें भी पिता इनकी मदद कर प्रभु जी, क्योंकि तू सब तू बड़ा है प्रभु। तेरी वडियाई बड़ी है प्रभु, तेरी महिमा बड़ी है प्रभु। तेरा धन्यवाद करते हैं, विश्वास करते हैं प्रभु कि तेरे नाम से इस भाई के जीवन बदलाव हो चुका है। प्रभु यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन आमीन। बेटा बहुत शुक्रिया, भाई सिंह बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ शरीक हुए। यीशु मसीह कल आज बल्कि अब तक यकसा है। उसकी कुदरत, उसका इख्तियार, उसकी मोहब्बत, उसकी शफकत में कोई कमी नहीं है। अगर ये शिफा, ये जिंदगी, ये मोहब्बत पंजाब के एक ऐसे खानदान जो ना मसीही ना मुसलमान, ये इसलिए इस्तेमाल करता हूं कि मुसलमान भी उनके नाम से वाकिफ हैं, मसीही भी वाकिफ हैं, फिर कहता हूं मसीही खुदावंद मानते हैं, हमारे मुसलमान बहन भाई नबी मानते हैं, लेकिन क्या उनकी जात से हमारी आशनाई है? जिस तरह से इस खानदान में मौत जिंदगी में बदल गई, परेशानी, मायूसी, नाउमीदी उम्मीद में बदल गई, और आज जहां पर दुख थे वहां पर सुखों की ऐसी बरसात है, वो पूरी दुनिया को बता रहे हैं। अगले हफ्ते फिर आपसे मुलाकात होगी। इजाजत चाहते हैं आपका मेजबान दानियाल।